ये किचन हैक्स किसी को मत बताना। हैक नंबर 1, तरबूज को बीच से कट करो, फिर साइड पर ऐसे कट लगाओ। अब देखो खाने के लिए परफेक्ट पीसेस निकल गए। हैक नंबर 2, फोर्क को पीछे से मछली में घुसाकर बीच वाली काट को पकड़ो और धीरे से खींचो, सारी काट एक बार में बाहर आ जाएगा। हैक नंबर 3, कश्मीरी मिर्च को 4 साइड से कट करो, अब बीच का स्टीम पकड़ के खींचो और सारे बीज एक साथ बाहर निकल गए। हैक नंबर 4, आम के बीच में कट लगाओ और ट्विस्ट करो, देखो गुठली एकदम गायब हो गए। हैक नंबर 5, पिस्ता के खुले गैप में सील का टुकड़ा लगाओ और ट्विस्ट करो और पिस्ता फटाफट खोल लो।